हाय फ्रेंड्स, आज हम कफ एंड कोल्ड के बारे में बात करते हैं। सर्दी और खांसी क्यों होती है? इसके दो रीज़न हो सकते हैं। एक तो आपको ठंड लग गया है, ठीक है, तो ठंड की वजह से भी कफ एंड कोल्ड होता है। और दूसरी एक रीज़न है जो कॉमन है, वो है वायरल इन्फेक्शन। जो बैक्टीरिया वायरसेस होती है, ये ठंड में ज़्यादातर होती है लोगों को, क्योंकि यहाँ पे वायरल जो वायरस और बैक्टीरियाज है एक्टिवेट हो जाती है। जैसे टेम्परेचर जैसे ही डाउन होता है ना, तो ये एक्टिवेट हो जाती है और ये इंसानों को इन्फेक्ट करता है। ठीक है, गर्मी में ये सब जो प्रॉब्लम्स है आपको कम दिखाई देती होगी, क्योंकि गर्मी में जो सनलाइट्स होता है उसके वजह से ये वायरस बैक्टीरिया है जो बहुत जल्दी मर जाते हैं। बट ठंड के टाइम पे ये सब सर्वाइव बहुत लॉन्ग टाइम तक कर पाती है। ठीक है, तो हमने अब इसका कॉज क्या है, एक तो मैंने बता दिया ठंड। तो इसमें ठंड से बचिए। जैसे इस टाइम पे गर्म पानी पीना बहुत ही अच्छी है। ठीक है, तो हमेशा गर्म पानी पिया कीजिए। ठीक है, दूसरा आपको बचने के लिए इसका मैं उपाय बताऊं तो ये विटामिन सी बहुत अच्छी होती है। जैसे विटामिन सी जिस फूड्स में होता है, जैसे आंवला बहुत ही इस टाइम पे मिलता भी है और बहुत बेस्ट होता है। ठीक है, उसके बाद आप गर्म गर्म चीजें खाइए, जैसे कि पालक हो गया, पालक का जूस आप पी सकते हो। ठीक है, उसके बाद गाजर बहुत अच्छी है। ठीक है, तो विटामिन सी से भरपूर जो फूड्स होती है वो आप बहुत ज़्यादा कंज्यूम कीजिए, ताकि बॉडी को स्ट्रेंथ मिले और बॉडी अगर आपको हो भी जाए तो बहुत जल्दी क्योर हो जाए। ठीक है, तो आप मैं बताना चाहूँगा कि मान लो आपको हो गया है, अब आप क्या करोगे। सबसे जो बेस्ट तरीका है इसको किल करने का, जो बैक्टीरिया वायरसेस, देखो जब भी वायरस और बैक्टीरिया अटैक करती है तो हमारा जो म्यूकोशल इम्यूनिटी होता है, जो फेस तक रहता है, माउथ में रहता है, गले तक। ठीक है, तो वो क्या करती है, गले तक उसको रोक के रखती है। ठीक है, तो गले तक रोक के रखती है तो आपको देखना एक कंजेस्शन जैसा स्टार्ट होगा, जैसे गले तक, जैसे गला खराब होना या कफ जम जाना। ठीक है, ऐसा आपको फील होगा। तो इस टाइम क्या करती है, बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो एक्टिवेट होती है और उसको वहीं पे रोक के रखती है, ताकि बॉडी के नीचे ना जाए, पूरी बॉडी में फैल ना जाए। ठीक है, तो इस टाइम सबसे इम्पॉर्टेंट बात हमारे को क्या करनी है, पहले एक कप पानी ये ले लो, एक कप या हाफ कप आप पानी ले लो। ठीक है, सॉरी, एक गिलास या हाफ गिलास पानी ले लो। ठीक है, उसमें आधा चम्मच आप हल्दी डाल दो। ठीक है, हल्दी डाल के उसको गरम गरम पानी में पीना है। गरम गरम पानी उससे पीना है, गरम गरम पानी उसे सिप सिप करके पीना है। कम से कम 10 मिनट्स 15 मिनट्स इसको शिप शिप करके आपको पीना है। तो शिप शिप करके पीने से क्या होता है, जैसे कि हमारा ये जो थ्रोट्स है, इसका जो टेम्परेचर अगर 1 डिग्री तक बढ़ जाए ना, तो ये बैक्टीरिया वायरस जो वहाँ पे फंसे पड़े हैं, वहाँ पे है, वो किल हो जाए, वो मर जाए। और आपको फिर बॉडी जो कफ एंड कोल्ड है ये ऑटोमेटिक डिसॉल्व कर देती है, क्योंकि ये बॉडी ये सब इंट्रोड्यूस करती है, ताकि आपकी बॉडी इस कफ एंड कोल्ड, इस बैक्टीरिया वायरस से लड़ सकते हैं। ठीक है, दूसरा आपका जुकाम में क्या होता है, आपके जो नोज होते हैं, ये नोज के आसपास ही ये जो साइनस, ये जो लाइन होते हैं, इसी में बैक्टीरिया वायरस सर्वाइव रहते हैं। तो इस टाइम पे क्या करना है कि आपको एक बाउल लेना है, बड़ा सा बाउल, और उसको 100 डिग्री टेम्परेचर पे उसको गर्म करना है, मतलब बॉयल एकदम खोलने लगे। ठीक है, उस टाइम उसके बाद उसको लेना है और उसको ऐसे करके अपने फेस पे कपड़ा भी डाल सकते हो। ठीक है, कपड़ा डाल के ऐसे सांस लेना है, छोड़ना है, सांस लेना है, छोड़ना है। ये आपको करना है 5 मिनट, ओनली 5 मिनट। ठीक है, ये चीज आप दोनों, हल्दी वाला और ये वाला, 3 टाइम्स आप कर सकते हो। ठीक है, तो ये बहुत बेनिफिशियल है। और दूसरा मैं बता देता हूँ, एक ऑनियन लेना आप, छोटा सा टुकड़ा, इतनी छोटा टुकड़ा ऑनियन ले लो। 4 आपका काली मिर्च ले लो, 4 या 5 ले लो। ठीक है, उसके बाद छोटा सा टुकड़ा अदरक ले लो, और हल्दी छोटा सा अदरक ले लो। उसके बाद आप ले सकते हो इसमें 1 से 2 कली लहसुन। ठीक है, उसके बाद उसमें गुड़ मिला लो थोड़ा सा। उसके बाद सारे एक साथ लेके मुंह में उसको अच्छे से च्युइंग करो, चबाओ, 1 मिनट तक चबाओ। चबाने के बाद आप देखना, अगर आपको खांसी है तो तुरंत इसमें रिलीफ मिलता है, तुरंत इतना अच्छा फील होता है ना कि आप देख के अमेजिंग हो जाओगे। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छी है, कफ एंड कोल्ड दोनों के लिए ये रेमेडी बहुत बेहतरीन है। ठीक है, इसके अलावा भी अगर आपको और थोड़ा इम्प्रूवमेंट चाहिए, और वैसे इससे तो ठीक हो जाता है, बट अगर बाई चांस मान लो अगर आप
और भी इससे ऐड करना चाहते हो तो सनलाइट बहुत अच्छी है। इस टाइम पे सनलाइट पे आप आधा घंटा 1 घंटा रह सकते हो, ठीक है, हाई हाई सनलाइट पे, ताकि आपका जो बॉडी का टेम्परेचर है वो थोड़ा इंक्रीज कर जाए, ठीक है। तो ये आप कर सकते हो। उसके बाद आपका फेस बेस अच्छे से जैकेट वगैरह पहने रखो ताकि बॉडी में जो टेम्परेचर है वो थोड़ा अच्छा रहे, ठीक है। उसके बाद विटामिन सी जिससे होती है, जिसमें आंवला है, आंवला आंवला आप भरपूर खाइए, बहुत अच्छे से खाइए। पालक है, पालक का जूस बना के पी जाइए, गाजर खाइए, ठीक है। ये सब बहुत अच्छी चीजें होती है, तो आप ये सब करो। डेफिनेटली आपका जो कफ एंड कोल्ड है 1 से 3 दिन में आराम से चला जाएगा। ओके, थैंक यू।